नमस्ते दोस्तों, कुमार इलेक्ट्रॉनिक में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों मेरे पास ये टीवी जो आया हुआ है इसमें साउंड की प्रॉब्लम है और जैसे बहुत ही स्लो इसमें ऑडियो आ रही है और आपको शायद सुनाई दे भी रहा होगा। तो बहुत ही स्लो इसकी ऑडियो है और देख लेते हैं हम क्या दिक्कत है इसकी। तो एक बार देख सकते हो स्क्रीन इसकी ओके आ रही है, पिक्चर बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सिर्फ साउंड की प्रॉब्लम है और शायद आपको थोड़ा सा साउंड इसका सुनाई दे भी रहा होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं क्या दिक्कत है इसकी। तो जैसे कि अभी मैं आपको दिखा दूं, अभी हल्की सी देखिए मैं कैपेसिटर लगा रहा हूं और जैसे ही लगाते ही कुछ इसमें अजीब सी आवाज़ आएगी, रास्टर सा आएगा और आपको सुनाई दे रहा होगा किस तरीके से आवाज़ इसमें आ रही है। तो दोस्तों ये सारा सेक्शन यहीं से प्रॉब्लम है। तो अभी हम देख लेते हैं, इसके वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। हो सकता है वोल्टेज अगर प्रॉपर नहीं हमें मिलेंगे तब भी ये दिक्कत आती है। तो मैं ये इसके वोल्टेज को ट्रैक कर रहा हूँ। तो ये यहाँ से हमारे जो वोल्टेज मिलेंगे आप देख सकते हो 17 वोल्ट आ रहे हैं और ये प्रॉपर तरीके से हमें वोल्टेज आईसी की पिन पर भी मिलनी चाहिए। तो जैसे मैंने अभी चेक किया तो ये वोल्टेज हमें बिल्कुल अच्छी कंडीशन में मिल रहे हैं। तो दोस्तों वोल्टेज का तो कोई इशू है नहीं है। अब इसकी जो पिनें थोड़ी सी मुझे ड्राई लग रही हैं, तो एक बार मैं इसकी ड्राई सोल्ड करके देखूँगा। हो सकता है आवाज़ आया नहीं चाहिए, नहीं आती तो हम इसकी आईसी भी बदल देंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैं इसको आपने जैसे देखा, जैसे मैंने इसको ड्राई सोल्ड किया तो आवाज़ इसकी सही से हो गई। तो दोस्तों ये आवाज़ देखते हैं क्या है। तो मैं सारी पिनों को रीसोल्ड कर देता हूं। तो दोस्तों इसकी आवाज़ फिर से जैसी थी वैसी हो गई है, क्योंकि इसमें ड्राई सोल्ड की प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आई, क्योंकि ड्राई सोल्ड से कुछ ही सेकंड के लिए ये आवाज़ आई थी इसमें। तो मैं सारी पिनों को ड्राई सोल्ड कर दे रहा हूँ और एक बार से इसे अच्छे से चेक कर लूँगा। तो दोस्तों जैसे ये यहाँ जितनी भी ये रेजिस्टेंस वगैरह है मैंने सारी ड्राई सोल्ड कर ली हैं और आवाज़ का जो प्रॉब्लम थी वो यहाँ जो रेजिस्टेंस लगी हुई है दोस्तों वो इसी वजह से थी रेजिस्टेंस, और ये आईसी की जो पिन थी ड्राई हो गई थी। तो मैंने ड्राई सोल्ड को क्लियर कर लिया है और ये टीवी एकदम मतलब इसकी जो साउंड की जो प्रॉब्लम थी वो हमारी सॉल्व हो गई है। आवाज़ बिल्कुल ओके से आ रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अब हम इसकी जैसे आपको दिख ही रहा होगा कि आवाज़ पहले से बेहतर हो गई है, अच्छी क्वालिटी में आ रही है आवाज़। और हम इसकी अब पिक्चर की बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हो पिक्चर बहुत ही अच्छी तरीके से आ रही है। उसका आवाज़ भी जो साउंड की क्वालिटी है वो भी एकदम ईजी हो गई है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट लाइक शेयर करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें दोस्तों। और जैसे कि देख पा रहे हो तो वीडियो दोस्तों एक बार लाइक ज़रूर कर दें, आप लाइक नहीं करती है दोस्तों, इतनी मेरी रिक्वेस्ट है, लाइक कर दिया करें। तो दोस्तों अब हम चलते हैं आपको स्क्रीन की तरफ लेकर तो देख लेंगे कि हमारी पिक्चर क्वालिटी आवाज़ के साथ मैच करती है या नहीं। तो दिख ही रहा होगा आपको दोस्तों आवाज़ और वीडियो हमारे एकदम परफेक्टली आ रहा है। तो थैंक यू दोस्तों।